मेरा नाम अरविंद है। मैं ग्लोबल इलेक्ट्रिकल एंड कंडो प्राइवेट लिमिटेड से इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूँ। आज का टॉपिक हमारा APFC पावर फैक्टर रिले का है। मैं आपको इसके बारे में दिखाना चाहूँगा। मेजर की है 6 स्टेज में। इसकी वायरिंग और प्रोग्राम के बारे में बता रहा हूँ। इसमें हमने कनेक्शन ऑक्सिलरी सप्लाई दे रखी है, न्यूट्रल फेस, और हमारी ये वोल्टेज सेंसिंग है, आर फेस, बाई फेस, बी फेस, न्यूट्रल्स। और हमारी ये करंट सेंसिंग है, S1 S2 बाई फेस के आर फेस के लिए, S1 S2 बाई फेस के लिए, S1 S2 बी फेस के लिए। यहाँ CT कनेक्शन करेंगे। और इधर C कॉमन दिखा रहा है, इसमें फेस देकर 1 2 3 4 5 6 से कॉन्टेक्ट ऑन कराएंगे। और यहाँ पे अलार्म पॉइंट दिखा रहा है, इसे हम अलार्म के लिए यूज करेंगे। कंट्रोलिंग के बाद हम इसकी प्रोग्रामिंग बताते हैं अब आपको। इसमें सेटअप में जाने के लिए अप और राइट की प्रेस करेंगे। सेटअप डाउन की से प्रेस करके 1000 इसका पासवर्ड है। अप की राइट की से इसको पास करेंगे। ये स्टार कनेक्शन है, जो कि हमारा कैपेसिटर हम कनेक्शन स्टार में रहता है। इसको हम डेल्टा में करना चाहेंगे तो हम इसको डेल्टा में भी रख सकते हैं। ये हमारे ये डेल्टा के लिए है। और ये 1 फेस, इसमें हम 1 फेस में भी यूज कर सकते हैं इसको, सिंगल फेस। ओके। CT प्राइमरी, इसमें CT वोल्टेज CT वैल्यू डालेंगे। जैसे कि हमारी CT 100 की है, 100/5। अप की से बंद करेंगे। ये एवरेज टाइम है। ये ओवर वोल्टेज है, हमको 440 वोल्टेज रखना है। वैसे इसमें 450, ओवर में 450 रखेंगे। जैसे राइट की से प्रेस करेंगे हम, अप की, डाउन की, राइट की से पास करेंगे। ये अंडर वोल्टेज है, अंडर वोल्टेज हमको 380 रखना है।
बिलिंग को आगे पीछे करने के लिए अप की यूज करेंगे, राइट की से प्रेस करेंगे, डाउन की। ये ओवर करंट है, इसमें हम ओवर करंट के अनुसार इसको सेट कर सकते हैं। ये अंडर करंट है, ये कंपनी से 0.200 आता है, ये रहेगा। ये ओवर हार्मोन्स है, इसको सेट कर सकते हैं। ये अलार्म डिले टाइम है, आप इसमें टाइम सेट कर सकते हैं, जैसे कि तीसरा कैपेसिटर हमारा 5 kVAR का है, तो उसको हम 5000 डालेंगे अब की से। ये थ्री स्टेज हो गया। 4 हमारा 10 kVAR का है, तो इसको हम 10K में डालेंगे, जैसे कि बिलिंग को आगे पीछे करने के लिए अप की का यूज करेंगे। 10 के बाद पॉइंट है और यहाँ के है, डाउन की। ये 5 स्टेज है, इसको हम 15 kVAR का रखेंगे, जैसे कि पंद्रह kVAR है। $15.00 वैल्यू के में रखना है इसको हमें। डाउन, ये एनालॉग इनपुट है, डाउन। ये एनालॉग इनपुट की वैल्यू है, इसको हम अपने अनुसार सेट कर सकते हैं। ये दूसरा एनालॉग है, ये भी एनालॉग की वैल्यू सेट कर सकते हैं इसमें भी। ये बोर्ड रेड है, इसमें हमें कुछ नहीं करना है। ये पैरिटी है, इसमें हमें कुछ नहीं करना है। ये डिवाइस आईडी है, डाउन की। ये पासवर्ड है, इसमें हम अपने अनुसार पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। जो इसमें हमारा 1000 डाला हुआ, इसको हम 2000 भी डाल सकते हैं, जैसे पेश, डाउन की। ये हमारा स्टार्टिंग करंट है। ये एवरेज पावर फैक्टर है, और अंडर कंपेंशन, ओवर कंपेंशन, अंडर करंट, ओवर करंट, ये सब डिस्प्ले के लिए है। ये अनेबल डिसेबल इसको हम कर सकते हैं। और ये हमारा सेव है, इसको हम हमारा प्रोग्राम जो डाला है सेव हो जाएगा इसमें। राइट की से पास करेंगे इसको। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इलेक्ट्रिकल पैनल से संबंधित किसी भी प्रश्न के लिए आप हमें कमेंट करें, हम उस टॉपिक पर आपको वीडियो बनाकर देंगे। धन्यवाद।